बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं आपके साथ अपनी इवनिंग रूटीन शेयर कर रही हूँ। इवनिंग में जो थी वो हल्की बुल्की जो थी बूंदाबांदी हो रही थी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ। अभी मैं आई हुई थी छत पे, तो छत पे मैं दिखा दूँगी। सिर्फ इतनी हल्की बारिश हुई है कि जो है सिर्फ फर्श ही गीला हुआ है। तकरीबन 1 से 2 मिनट की बारिश हुई थी, ज़्यादा बारिश नहीं हुई। कराची के जिस एरिया में हम रहते हैं वहाँ इतनी तेज़ बारिश नहीं होती। जब से मेरी शादी हुई है मैंने बहुत कम ही यहाँ बारिश देखी है। तो पंजाब की जो बारिश है और कराची की बारिश में जो है ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वहाँ इतनी बारिश होती थी कि 2 से 3 घंटे जो थे बारिश लगातार होती थी और बहुत बहुत तेज़ बारिश होती थी कि नहाने का मज़ा आ जाता था। बचपन में मैंने बहुत जो है पंजाब की बारिश को इंजॉय किया हुआ है। तो जी मैं आई थी ऊपर बारिश देखने। ये देखें अभी एक साइड जो है ना वो बिल्कुल भी वहाँ गीली नहीं हुई, फर्श बिल्कुल सीधा सीधा बारिश हुई है, बहुत हल्की बारिश हुई है। अभी मैं जाऊँगी, अभी मैं ऊपर थी, अभी मैं जा रही हूँ नीचे। तो मैं नीचे आपको जाकर दिखाती हूँ लॉन में। लॉन में भी जो है वो बहुत जो है इतनी बारिश हुई है कि जो पौधे थे वो गीले हो गए हैं, बल्कि धुल चुके थे वो पौधे। इतनी बहुत हल्की बारिश थी। और इसके बाद मैंने बच्चों को कहा चल थोड़ा सा आप भी बाहर आ जाओ, थोड़ा सा इंजॉय कर लो। ज़ाहिर है बच्चे हैं, उनको भी अच्छा लगता है नहाना, पानी से खेलना। तो बच्चे भी जो थोड़ी देर पौधों के पास बाहर आ गए, वो देखना चाहते थे बारिश हुई है कि नहीं हुई। लेकिन जब वो बारिश हुई ही नहीं थी, तकरीबन बस हल्की हल्की सी बूंदाबांदी थी। तो मैंने कहा चलो आ जाओ आप देख लो कितनी बारिश हुई है। तो हल्की हल्की बूंदाबांदी है, तो वो जो थे थोड़ा बहुत उन्होंने इंजॉय कर लिया इसी तरह से कि बारिश को। और बारिश को देख के ये मुझे गाना याद आ रहा है, तेरे जाने का गम फिर ना आने का गम क्या कहें। चलो जी अब हो गया टी का टाइम और मैं आपके साथ शेयर जी इवनिंग में जो है मैं आप सबको पता है मैं चाय नहीं पीती, लेकिन जो घर में चाय पीते हैं उनके लिए चाय बन रही थी। और जी तो जी हमारे घर में आई है न्यू इलेक्ट्रिक केटल बोल रहे हैं यहाँ ये चाय वाली मशीन बोल रहे हैं। तो वो आई है, तो हम मैं इसको कर रही थी ट्राई। मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ। ये जो है ऊपर से खोल के इसके अंदर आपने पानी डालना होता है और वो पानी जो है ऊपर से नीचे की तरफ आता है। और जी इसके बाद जो है ऊपर जो है आपने पत्ती डालनी होती है। ऊपर वाला एरिया जो अभी मैं खोल के आपको दिखाऊँगी उस पर पत्ती डालनी होती है। और मैं बता दूं कि इसमें जो है अगर आप चाय जो है आपको पत्ती जितनी आप मतलब कि चाय दूसरी आग पे बनाने के लिए पत्ती यूज़ करते हैं उससे डबल आपको इसमें पत्ती यूज़ करनी पड़ेगी। ये जो है रेड कलर का इसका बटन है वो ऑन और ऑफ़ का बटन है। और जो इसके साथ एक वाइट बटन आपको नज़र आएगा वो जो है उसका बटन है मैक्स करने के लिए, स्लो करने के लिए। हालांकि हमने फुल पे चलाया हुआ है तो फिर भी ये तो बहुत स्लो चल रहा था। और यहाँ ये देखें ये जो है यहाँ पे मैं पत्ती डाल रही हूँ। पत्ती या चीनी जो भी आप यहाँ डालना चाहिए। अगर आप ग्रीन टी बनाना चाहते हैं उसका लीव यहाँ डाल सकते हैं। और उसके बाद इसके अंदर जितने भी आपने पत्ती या चीनी जो भी डालनी है वो डाल के इसको बंद करना है। चीनी तो उतनी ही डलेगी जितनी आप नॉर्मल यूज़ करते हैं, लेकिन पत्ती जो है जितनी आप नॉर्मल यूज़ करते हैं उससे आपको डबल इसके अंदर डालनी पड़ेगी। और ये साइड पे आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे सारा पता नहीं क्यों आ रहा था, मुझे समझ नहीं आया। बहरहाल जब आप ऊपर पानी डालते हैं तो बीच में पत्ती डालते हैं, वो ऊपर से फ़िल्टर हो के आराम से जो है स्लो जो है नीचे आती रहती है। और उसके बाद अगर आप इसके अंदर दूध ऐड करना चाहते हैं तो वो आप ऊपर से ऐड कर सकते हैं। अगर आप जो है दूसरा खुश्क दूध वाली चाय पीते हैं तो आप सिर्फ नीचे से जो आपकी ब्लैक टी तैयार हो जाए उसको कप में डेल के उसके अंदर आप जो है अपना खुश्क दूध डाल के भी चाय आपकी जो है वो तैयार हो जाएगी। बस ये बात आपने याद रखनी है इसमें कि जो है पत्ती जो है नॉर्मल से डबल लगती है इसमें पत्ती। और ये देखें स्पीड इसकी चेक करें, वो मतलब कि थोड़ी स्लो आराम से आ रही है। वही जितना आप चाय आप बनने के लिए रखें उससे इससे तो जल्दी ही चाय बन जाएगी। बाहर जितनी जल्दी रखेंगे अगर आप चाय चूल्हे पे तो इससे जल्दी ही बन जाएगी। तो जी आपने चाय जो है हमारी जो आहिस्ता आहिस्ता तैयार हो गई है और उसको हमने केटल को निकाल के इसको जो है कप में डालना है। हमारी चाय तैयार हो गई। मैं आपको बाइट जो है वो ला के दिखा रही हूँ उसका कप का, ताकि आपको कलर का अंदाज़ा हो जाए जो चाय का कलर कैसा आया है। अब जो है जी हमारा टाइम हो गया है बच्चों के लिए। ज़ाहिर है टी टाइम में कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। वैसे तो हमारा कोशिश होती है कि ज़्यादातर जो है 2 लोग ही हमारे घर में इवनिंग में टी पीते हैं और सब नहीं पीते।
तो आज जो ये थी आई थी बाहर से बेकरी का सामान, तो हमने इसको भी ओवन में गर्म किया। जो भी हमारे घर बाहर से चीज़ आती है, अगर बेकरी की भी हो चीज़ें, तो उसको अच्छी तरह से है उसको ओवन में हम गर्म कर लेते हैं, ताकि अगर कोई ऐसा वैसा मतलब कि जरासीम का इशू भी हो, जो ये मसला है मसाइल अल्लाह ने हमें सज़ा दी है, ये जो मसले मसाइल हुए हैं उसकी वजह से जो है वो अगर कोई खुदा न खास्ता कोई वायरस है भी है तो वो ख़त्म हो ओवन में। तो ये जो सारे जो थी बेकरी से आई थी बाहर से चीज़ें, ये समोसे वगैरह जो भी रोल और सब कुछ बेकरी से आया था। उसके अलावा बच्चों के लिए डोनट भी आए थे, और अब अभी थोड़ी देर में डोनट का हाल देखेंगे। इसका डोनट का जो था ओवन में क्या हाल हुआ था, घूम घूम के बेचारे की वो शेप ही नहीं रखी रही थी ओवन में। रोल भुर्रे हुए ये लो कर देते हैं, भी खा लेता है। वो जो है ना वो तेरा ही है, बैठा हुआ है। मैं खा लूँ, मैं खा लूँ। वो सिक्का चटनी तो ले आओ, उसको दे दो, खा लेगा। चाय दे दी फिर उसको, चाय दे देना। नहीं है चाय पतली। ओ पापा ने उसके अंदर किया था गरम, मेल्ट हो गया। हाँ थोड़ा बहुत हो गया। मैंने याद कराया था पापा को। पापा और जी यहाँ करती मैं अपने ब्लॉग का एंड। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।